हाँ जी कितना सारे आ गए अपना R15 वर्जन 2 तो कई कमेंट वीरां दे आए थे भी ये वीडियो बनाओ तो हुण फुली मोडीफाई तो सी गई तो अज आपां मंगाया समान हैगा तो वैसे वर्जन 3 का बट आप वर्जन 2 ते अज इंस्टॉल करके देखते हैं किदां दी लुक आ रही है। ये वर्जन 3 का मिट लैट ये लाइट के थले लगता होंगे आप वर्जन 2 दे फिट करके देखते हैं जो वधिया लगे कमेंट करके जरूर दस्यो। बाकी आ अपनी बाइक वर्जन 2 जेड ब्लैक पूरी जेड ब्लैक पेंट होया है 2K पेंट आ। चलो बाकी थोड़ा आ इंस्टॉल करके दिखाने कि किदां लुक आ रही है। हाँ जी फिटिंग हो चुकी है थोड़े सामने आ पूरी मजबूत आ तो बनया तो वर्जन 3 ली सी पर आप 2 फिट करके देखा किदां दी लुक आ रही है। कमेंट करके जरूर दस्यो कि किदां दा लग रहा। बाकी कलर च थोड़ा डिफरेंस हुंदी दा होऊगा वो आप 2K पेंट कर देंगे इनू मैचिंग हो जाऊगा। बाकी तो बाइक थोड़े सामने आ कमेंट करके जरूर दस्यो कि किदां लग रही है। इदां दी होर वीडियो देखने लई कमेंट